सो हेलो गाइज, आज हम अनबॉक्स करने वाले हैं 0 रुपीज़ का प्रोडक्ट जो कि मिंत्रा की तरफ से रिसीव हो चुका है। अगर आपको भी प्रोडक्ट लोएस्ट प्राइस में चाहिए तो हमारे इस टेलीग्राम चैनल पर आ जाओ, लिंक बायो एंड डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। चलिए अनबॉक्स करते चेक कराते हैं हमें क्या मिलता है फ्री में मिंत्रा की तरफ से। वाह गाइज, हमें रिसीव हो चुका है पैक ऑफ 5 लाइफबॉय टर्मरिक सोप। ये हमें बिल्कुल फ्री में रिसीव हो चुका है। और अगर आपको भी ऐसी लूडिस चाहिए तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो। होप वीडियो पसंद है, लाइक कर देना।